हाय वेलकम टू जेटिक पेट एसोसिएशन। माय नेम इज निशान। लेब्राडोर की ब्लैक कलर की लेब्राडोर की हैप्पी बोन पपी की वीडियो अवेलेबल है फ्रॉम दिल्ली इटसेल्फ। बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी पपी है, हेल्दी क्वालिटी पपी है और काफ़ी ज़्यादा प्यारा कलर में ग्रोथ में पपी अवेलेबल है एंड ऑल ओवर इंडिया तक डिलीवरी हो जाएगा। प्राइस भी बहुत ही रिजनेबल है, 12,000 का पपी का प्राइस है। अब एज के ऊपर 30 डेज़ का एज है। ये अभी प्री बुकिंग पे है, ऑलमोस्ट 10 से 12 दिन बाद सेल के लिए या डिलीवरी के लिए रेडी हो जाएगा। सो तब तक किसी को रिक्वायरमेंट से सेलर के साथ कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। सेम क्वालिटी का मिल्क बोथ पपीज़ इनके पास अवेलेबल है विथ वेरी गुड क्वालिटी कलर एंड ग्रोथ। सो रिक्वायरमेंट से सेलर के कॉल करके भी पपी का हेल्थ वगैरह आप चेक कर सकते हैं।